सल्ललोल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम कितने खुशकिस्मत हैं कि अल्लाह पाक, पाक ने हमें एक बार फिर माह रमदान की बहारें देखना नसीब फरमाई याद रखिए माह रमदान माह नज़ूल कुरान भी है इसमें कुरान पाक भी नाज़िल हुआ है अगर हम इस मुबारक महीने में भी तिलावत कुरान ना कर सकें तो कितनी बड़ी महरूमी है यही वो मुबारक महीना है कि जिसमें नफल का सवाब फर्ज के बराबर और फर्ज का सवाब सत्तर गुना बढ़ा दिया जाता है इस माही मुबारक की तशीफावरी से फायदा उठाते हुए आइए हम भी नियत करते हैं की बिलखसूस माह नजूल कुरान में कसरत के साथ तिलावत कुरान पाक की शादत हासिल करेंगे रोजाना एक वक्त मुकर कर लीजिए मसलन, मसलन इतने बज़े बज़े से, बज़े इतने बजे बजे से बज़े बज़े तक पाक की तिलावत पाक की मकदार मुकर की इस मकदार तिलावत के बगैर आप किसी से बातचीत नहीं करते अगर हम कुरान पाक पढ़ना नहीं जानते तो पढ़ना सीखें अगर पढ़ना जानते हैं तो दूसरों को पढ़ाएं, दूसरों को सिखाएं। मुसलमानों की एक तादाद ऐसी भी होती है जो सिर्फ माह रमजान में ही मस्जिदों का रुख करती है बिलखसूस मुसलमानों केमाम के साथ नमाज सिखाई जाए कुरान करीम सिखाया जाए ये बहुत बड़ी नीक है अगर हमारी थोड़ी, थोड़ी सी कोशिश से कोई, से कोई नमाजी बन गया दुरुस्त पुरान पाक पढ़ने वाला बन गया तो अल्लाह पाक की रहमत से उम्मीद है कि सवाब का अंबार लग जाएगा। यही है कुर आम हो जाए तिलावत करना मेरा काम सुबह शाम हो जाए हमी हमारे बुजुर्ग ने दीन, दीन ने, ने सारी जिंदगी सरकार ने मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वे वे फरामीन वे के, वे के वे मुताबिक गुजारी फरामी पर अमल करते हुए गुजारी और ये खुश नसीब लोग फराइज के अदायगी में अदायगी के साथ साथ भी भी अदा करते शौक और महब महब से गार फरमाया करते रातों में क्याम फरमाते ये नेक सीरत लोग खुद भी कुरने पाक की तिलावत से किया करते थे और लोगों को भी कुरने पाक की तालीम दिया करते थे आइए बतौर तरगीब बुजुर्ग ने के चन्द सुनने सुनाने की कोशिश करते हैं ताकि हमारा भी माइंड बने और हम भी बुजुर्ग ने नक्शे कदम पर चलने चलते हुए ज्यादा से ज्यादा तिलावत कुरान पाक करने वाले और दूसरों को पढ़ाने वाले बन जाए मुसलमानों के सबसे पहले खलीफा अबू बकर सईदी ने इब्तदा इस्लाम ने अपने घर के, के, के सेहन में एक, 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 एक मस्जिद बनाई थी जहाँ आप नमाज पढ़ा करते मंजर को देखकर आपके आस पास इकट्ठे हो जाते आपकी तिलावत कुरान पाक इबादत रियाजत और खौफ खुदा में रोना लोगों को बहुत मुतासर करते आपके इस अमल के सबब कई लोग इस्लाम में दाखिल हुए मुफ्ती अहमदी फरमाते हैं कि मुसलमानों के तीसरे खलीफा सहीस्मानी गरी एक रात में खत्म कुरान फरमाते और सईद चंद मिनट में जबूर खत्म कर लेते थे मुसलमानों के चौथे खलीफा मौला अली शेर खुदा सदना करीम घोड़े पर, पर सवार होते वक्त एक पाँव रुकव में रखते और कुरान मजीद शुरू करते और दूसरा पाँव रुकव में रख कर घोड़े की जीन पर बैठने तक इतनी देर में एक कुरने मजीद खत्म कर लिया करते थे अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह पाक की नीख हस्तियों के सदक़ा से हमें भी कुरान पाक से सच्ची पक्की मोहब्बत नसीब फरमाए आमीन بجاه النبي الأمين صلى الله عليه وآله وسلم